بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تمام ویورز کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج کی میری ویڈیو ریئل انالیسز 1 ایم ایس سی میتھمیٹکس سیمسٹر 1 جی سی یو مین کیمپس، ابھی جو اسی منتھ 5 مئی 2021 سے جو ایگزام ہوئے ہیں اس کی پی ڈی ایف جو ہے اس کی ویڈیو کی فارم میں ہم کنورٹ کر رہے ہیں۔ یہ خاص طور پہ ایفیلیٹڈ کالج جو جی سی یو ایف سے ہیں ایم ایس سی پارٹ 1 کے، ان بچوں کے لیے یا ان اسٹوڈنٹ کے لیے یہ ویڈیو بنائی جا رہی ہے، اور 24 جو پیپر ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی۔ اس کا پی ڈی ایف کا لنک بھی میں آپ کو بتاتا ہوں اینڈ پہ کہ آپ نے کیسے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے۔ فرسٹ ایم سی کیوز جو ہے ڈسکس کرتے ہیں ہم۔ لیٹ ای بی اے سب سیٹ آف اے کمپلیٹ آرڈر فیلڈ ایف وچ از باؤنڈیڈ بلو لیٹ مائنس ای از اکول ٹو بریکٹ اے مائنس ایکس، ایکس بلانگس ٹو ای، دین فسٹ آپشن ہے نن آف دی، سیکنڈ آپشن ہے انفیمم آف ای از اکول ٹو مائنس سپریمم آف مائنس ای، انفیمم آف ای گریٹر دین مائنس سپریمم آف مائنس ای، انفیمم آف ای از اکول ٹو سپریمم آف ای۔ فسٹ آف آل آپ کو میں اس کی پراپرٹیز بتاتا ہوں انفیمم آف سپریمم کی۔ اے اور بی کو اسے دو سب سیٹس ہوں آر کے تو دین کیا ہوتا ہے، انفیمم آف اے از اکول ٹو ہوتا ہے مائنس سپریمم آف مائنس اے۔ اس کو آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے، اگر لیفٹ سائڈ پہ انفیمم ہے تو رائٹ سائڈ پہ سپریمم ہوگا اور نگیٹو سائن ہوگا۔ اگر آپ کے پاس ایسا ہے سپریمم آف اے از اکول، ادھر لیفٹ سائڈ پہ سپریمم ہے تو رائٹ سائڈ پہ مائنس آئے گا اور انفیمم آئے گا، پھر کیا ہوگا بریکٹ میں مائنس اے آئے گا۔ اب اس آپشن میں سیٹ جو ہے آلریڈی نگیٹو سیٹ دیا ہوا ہے، تو اس کا اس نے کہا ہے کہ انفیمم آف مائنس ای از اکول ٹو، تو آپ اس یہ والی جو ہے پراپرٹیز کو یوز کرتے ہوئے انفیمم آف اے از اکول ٹو رائٹ سائڈ پہ جو ہے نگیٹو سائن آئے گا، ساتھ کیا آئے گا سپریمم آئے گا، سپریمم آف بریکٹ میں مائنس ہی آتا ہے تو آلریڈی یہ ای کے ساتھ مائنس ہے تو مائنس ملٹیپلائی ہوگا تو یہ ای بن جائے گا۔ تو میرے لحاظ سے اس کا آنسر جو ہے وہ اس کا بی آپشن بنتا ہے انفیمم آف مائنس ای از اکول ٹو مائنس سپریمم آف ای، تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ بی ہی ٹھیک ہے، یا انفیمم آف مائنس ای از اکول ٹو مائنس سپریمم انٹو ای، تو یہ کریکٹ آنسر ہے۔ باقی ساری آپشن میرے لحاظ سے رانگ ہے، آپ اس کو ویریفائی ضرور کریں۔ اور سپریمم انفیمم کی پراپرٹیز جو ہے نا وہ ساری جو ہے آپ نے ریوائز کریں، اس میں سے کوئی نہ کوئی ایم سی کیو ضرور رہے گا۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ وہ ساری پراپرٹیز ادھر ویڈیو میں ان کر دوں۔ نیکسٹ ایم سی کیوز ہے ہمارے پاس، دا لیسٹ اپر باؤنڈ آف دا سیکوینس مائنس ون، ون اور این، آپ نے لیسٹ اپر باؤنڈ بتانا ہے اس میں، تو سب سے چھوٹا اپر باؤنڈ کیا ہے، ون ہے اس میں۔ نیکسٹ فنکشن ایف از سیٹ ٹو بی کنٹینیوز اف لمٹ ایکس اپروچز ٹو اے ایف آف ایکس از اکول ٹو ایف آف اے کنٹینیوز، لمٹ کی ویلیو فنکشن کی ویلیو اکول ہو تو فنکشن کنٹینیوز ہوتا ہے۔ اف دا سیکوینس ایس این کنورج ٹو ایس دین دیر از کنورجنس، کی یہ ڈیفینیشن ہے، تو اس کا ایس این کا ماڈ گریٹر دین 1/2 ایس، یہ کریکٹ آنسر ہے۔ اے گریٹر دین 1 دین 1+x^n گریٹر آر اکول ٹو 1+ax، یہ بھی تھیورم کی اسٹیٹمنٹ ہے، تو اے آپشن از کریکٹ، ایکس گریٹر دین مائنس 1۔ نیکسٹ ایم سی کیو لمٹ ایکس اپروچز انفینیٹی، ایکس کا اسکیئر روٹ از، تو لمٹ اپلائی کریں تو آنسر انفینیٹی ہی آئے گا۔ اکارڈنگ ٹو دا پیانو پوسٹولیٹس، تو کریکٹ آپشن اس کی یہ آپشن ہے، اف این از اینی نیچرل نمبر دین اٹ ہیز اے یونیک سکسیسر۔ سی آپشن اس کی کریکٹ ہے، این از اینی نیچرل نمبر دین اٹ ہیز مینی سکسیسر ہوں گے اس کے۔ نیکسٹ ایم سی کیوز ہے ہمارے پاس، فنکشن از کنٹینیوز آن اے بی اینڈ ہیز اٹس میکسیمم اور منیمم ویلیو ایٹ آر نمبر سی وچ بلانگس ٹو اے بی انٹرول ہے، دین اس کی سی آپشن جو کریکٹ ہے، آئیدر اٹس فسٹ ڈیریویٹو ایٹ سی ایگزسٹ، یا تو فسٹ ڈیریویٹو اس کا ایگزسٹ کرے گا یا اکول ٹو زیرو ہوگا۔ نیکسٹ ہے، ایف اے سیٹ کنٹینز ون اینڈ سکسیسر آف ایوری ایلیمنٹس از ان دا سیٹ دین دا سیٹ کنٹینز
प्राइम नंबर रैशनल नंबर इंटीजर होगा, नेचुरल नंबर इज करेक्ट आंसर। इफ एक्स इज़ ए रैशनल नंबर एंड वाई इज़ अ इरेशनल नंबर देन एक्स डॉट वाई मतलब रैशनल और इरेशनल का प्रोडक्ट भी इरेशनल नंबर ही होता है। एडिटिव इनवर्स एग्जिस्ट इन द सेट ऑफ इंटीजर में होता है। एडिटिव इनवर्स द आइडेंटिटी प्रॉपर्टी ऑफ द रैशनल नंबर सेज दैट, तो देयर इज अ गैप बिटवीन टू रैशनल नंबर, ये करेक्ट आंसर है इसका। लिमिट एक्स एन अप्रोच टू इन्फिनिटी ए एन नॉट इक्वल टू जीरो देन द इन्फिनिट सीरीज इज डाइवर्जेंट, अगर इक्वल टू जीरो आ जाए तो ये कन्वर्जेंट होता है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट हमारे पास एम सी क्यूज है। अ बाउंडेड मोनोटोनिक सीक्वेंस इज नन ऑफ दिस मे आर मे नॉट बी कन्वर्जेंट, तो कन्वर्जेंट है। लिमिट एक्स अप्रोच टू ए एक्स स्क्वायर माइनस ए, तो इसके फैक्टर जब बनाएंगे तो एक्स माइनस ए कैंसिल हो जाएगा, तो टू ए इसका करेक्ट आंसर आता है। मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स ए एग्जिस्ट इन सेट ऑफ रैशनल नंबर में होता है, नॉन जीरो सेट जो होता है उसमें ये मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट करता है। द इन्फिमम ऑफ एस इज इक्वल टू ओपन इंटरवल वन टू क्लोज इंटरवल यूनियन क्लोज इंटरवल थ्री एट, तो इसका एट इज करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट एक्स ग्रेटर देन जीरो देन देयर एग्जिस्ट पॉजिटिव इंटीजर इन साइज दैट एन एक्स ग्रेटर देन वाई, ये एक थ्योरम की स्टेटमेंट है। ए बी बिलोंग्स टू आर देन ए डॉट बी का मॉड, जो मॉड की प्रॉपर्टी इक्वल आएगा ए का मॉड इनटू बी का मॉड। नेक्स्ट है इफ आर इज रैशनल एक्स इज रैशनल देन एक रैशनल और इरेशनल को ऐड करें तो जवाब जो है वो भी आपके पास इरेशनल आता है, एक रैशनल नंबर और एक इरेशनल नंबर को ऐड करें तो। नेक्स्ट है हमारे पास एक्स प्लस जी एक्स प्लस वाई मार्ट का स्क्वायर प्लस एक्स माइनस वाई मार्ट का स्क्वायर इज इक्वल टू, ए ऑप्शन इसकी करेक्ट है, टू आएगा एक्स का मार्ट का स्क्वायर प्लस टू वाई मार्ट का स्क्वायर, ये मिनकोक्सी इनक्वालिटी शायद उसमें से है। ए माइनस बी बिलोंग्स टू पी यूनियन, आपके पास एक सेट दिया है सिंगल सेट जीरो उसमें है, तो इसका आंसर ए ग्रेटर आर इक्वल टू बी, बी ऑप्शन इज करेक्ट। नेक्स्ट एफ ए लेस देन जीरो एंड एफ बी ग्रेटर देन देयर इज अ पॉइंट सी वेयर बिलोंग्स टू द ओपन इंटरवल ए बी सच दैट एफ ऑफ सी इज इक्वल टू एफ ऑफ सी इज इक्वल टू, इसका आंसर जो है वो आपके पास मैं राइट कर देता हूँ, एफ ऑफ सी इज इक्वल टू सी एस बी ऑप्शन इज करेक्ट है। नेक्स्ट इनफीमम ऑफ माइनस वन पावर एन वन ओवर एन एन बिलोंग्स टू एन, एन नेचुरल नंबर है तो ये वन और माइनस वन के दरमियान रहेगा, तो माइनस वन इसका इनफीमम आता है, ये ऑप्शन इज करेक्ट है, माइनस वन इनफीमम है, सुप्रीमम वन होगा इसका। ईच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन इंटरवल, तो इस ये इंटरवल जीरो वन नहीं है, इसको आपने वेरीफाई करना है, अगर आपको जो सही हो तो कमेंट्स बॉक्स में अपनी ओपिनियन ज़रूर देनी है। नंबर ऑफ द फॉर्म पी बटा क्यू क्यू नॉट इक्वल जीरो आर रैशनल वेयर पी बिलोंग टू जेड, तो सेट ऑफ जेड को बिलोंग करते हैं पी क्यू जो हैं। नेक्स्ट है द बाउंडेड सीक्वेंस वेयर द यूनिक लिमिट कन्वर्ज करती है। नेक्स्ट है बाउंडेड मोनोटोनिक डिक्रीजिंग सीक्वेंस ऑलवेज कन्वर्ज टू इट्स सुप्रीमम नन ऑफ दिस डाइवर्ज कन्वर्ज टू इट्स लिमिट कन्वर्ज टू इट्स इनफीमम, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास एफ आर इज रैशनल एक्स इज रैशनल देन एक्स बाई आर प्रोवाइडेड आर इज़ नॉट इक्वल टू जीरो, तो ये भी ये रैशनल और इरेशनल की प्रोडक्ट की प्रॉपर्टी सम की प्रॉपर्टी और डिवीजन की प्रॉपर्टीज सारा इरेशनल आंसर आता है। इफ एन एंड एम आर टू नेचुरल नंबर्स एंड वी इज़ द सक्सेसर ऑफ एम देन एन डॉट वी इज इक्वल टू, तो इसका आंसर जो है ये सी ऑप्शन करेक्ट है, एन एन एम प्लस एन आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है द सुप्रीमम ऑफ एन अनबाउंडेड सेट। अनबाउंडेड सेट का जो होता है बाउंडेड सेट वो होता है जिसमें अपर और लोअर बाउंड दोनों एग्जिस्ट करते हैं, अगर अपर बाउंड एग्जिस्ट करते हैं तो बाउंडेड अबव होता है, लोअर बाउंड एग्जिस्ट करते हैं तो बाउंडेड बिलो होता है, बाउंडेड अबव हो तो सुप्रीमम एग्जिस्ट करता है, बाउंडेड बिलो हो तो इनफीमम एग्जिस्ट करता है। तो इसमें तो अनबाउंडेड सेट है, तो आई थिंक इसका फर्स्ट ऑप्शन है डज नॉट एग्जिस्ट मे आर मे नॉट बी यूनिक ऑलवेज यूनिक नन ऑफ दीज, तो मेरे माइंड के लिहाज से इसका ऑप्शन ए इज करेक्ट है, डज नॉट एग्जिस्ट है अनबाउंडेड सेट जो है वो तो बाउंडेड नहीं है, उसमें अपर और लोअर बाउंड होंगे नहीं तो उसका सुप्रीमम कहाँ से एग्जिस्ट करेगा, तो इसको भी आपने वेरीफाई करना है, गूगल से चेक कर लें स्टूडेंट।
नेक्स्ट जो है हमारे पास आता है सीरीज वन ओवर एन पावर पी इज़ कन्वर्जेंट, अगर पी ग्रेटर देन वन है तो कन्वर्जेंट है, अगर लेस देन आर इक्वल टू वन है तो डाइवर्जेंट है, इसको भी आपने याद रखना है। द नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन वन, ये आपके पास एक इंटरवल दिया हुआ है क्लोज इंटरवल 1, 10 ओपन इंटरवल, तो इंटरवल के अंदर तो बेशुमार पॉइंट होते हैं, इन्फिनिटी इसका आंसर है, करेक्ट है। इसकी स्टेटमेंट ज़रा थोड़ी सी मैं लिख देता हूँ, लिमिट एन अप्रोचेस टू इन्फिनिटी 3 पावर n है, डॉट मतलब मल्टीप्लाई 5 है, बटे में है ये 3 पावर n माइनस 2, तो इसका आंसर जो है वो डज नॉट एग्जिस्ट, 2 है और 3 5, तो इसका 5 आंसर जो है वो करेक्ट है, आंसर 5 जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट एम सी क्यू इन द मीन वैल्यू थ्योरम, द अजम्पशन ऑन द गिवन फंक्शन आर, इसकी एम सी क्यू जो है द फंक्शन इज़ कंटिन्यूज एंड द फंक्शन इज़ कंटिन्यू एंड इज नॉट टू बी डिफरेंशिएबल, तो इसका जो ऑप्शन है ये डी ऑप्शन करेक्ट है, द फंक्शन कंटिन्यूज भी होता है और डिफरेंशिएबल भी होता है मीन वैल्यू फंक्शन में थ्योरम में। द सीरीज समीशन एन इज इक्वल टू 0 टू इन्फिनिटी ए आर पावर एन कन्वर्ज करती है जब आर का मॉड जो है, आर का मॉड जो है जब आपके पास लेस देन वन आता है तो कन्वर्ज है, ग्रेटर देन वन आएगा तो डाइवर्जेंट होगा। द सीक्वेंस 1 प्लस 2 बाई n पावर n प्लस 3 कन्वर्ज टू ई पावर 2 है। अच्छा, रियल एनालिसिस की चैनल पे और भी काफ़ी वीडियोस पड़ी हुई हैं, आप उनको भी वॉच करें, ये ज़्यादातर एमसीक्यूज वही हैं, पीछे जो बीएस वालों का जो एग्ज़ाम हुआ था वो भी और ये एमसीक्यूज तकरीबन ज़्यादातर मिलते जुलते हैं, आपने वो वीडियो भी ज़रूर देखनी है, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूँगा। नेक्स्ट हमारे पास ए हैज़ द सेम कार्डिनैलिटी एज ए, देन दिस प्रॉपर्टी इज़ रेफर टू एज, इसकी फर्स्ट ऑप्शन है जी रिफ्लेक्सिव, ये करेक्ट आंसर है, सिमेट्रिक नहीं है, ट्रांजिटिव भी नहीं है, तो नन ऑफ दीज, तो ए ऑप्शन इज़ करेक्ट है। नेक्स्ट है एवरी पेयर ऑफ द रियल नंबर ए एंड बी सेटिस्फाई द फॉलोइंग कंडीशन, ए ग्रेटर देन बी, ए इज इक्वल टू बी और ए लेस देन बी, दिस प्रॉपर्टी इज़ ट्राइकोटोमी प्रॉपर्टी, ये जी बड़ी फेमस है प्रॉपर्टी, इसको भी याद रखें, ये बहुत से एग्ज़ाम में आती है, हर कम्पिटिटिव एग्ज़ाम में भी एम सी क्यूज आता है। नेक्स्ट है एवरी काशी सीक्वेंस इज़ बाउंडेड होती है जी, नेक्स्ट ए बिलोंग्स टू आर, देन ए का मॉड माइनस बी का मॉड का होल मॉड लेस देन होता है ए माइनस बी का मॉड, सी ऑप्शन जो है ये इसकी करेक्ट है, ऑप्शन सी जो है ये करेक्ट है, ए माइनस बी का मॉड जो है ए ग्रेटर आर इक्वल टू होता है ए का मॉड माइनस बी का मॉड का मॉड का। नेक्स्ट है हमारे पास मॉडुलस की प्रॉपर्टी सारी देख लेनी है आपने, इसमें से जरूर एम सी क्यू आता है, ए एंड बी टू बाउंडेड सेट्स ऑफ आर के देन, तो इसका ये इन्फीमम वाला मैंने स्टार्ट में आपको बताया था, तो इन्फीमम ऑफ ए प्लस बी इज इक्वल टू, तो इन्फीमम ऑफ ए आ जाएगा प्लस आपके पास इन्फीमम ऑफ बी आ जाएगा, तो इसका डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन है, इन्फीमम ऑफ ए प्लस बी इज इन्फीमम ऑफ ए प्लस इन्फीमम ऑफ बी। नेक्स्ट सीक्वेंस 1 माइनस 1 बाई 2 कॉमा 1 बाई 3 1 बाई 4 1 बाई 5 इज है, ये आस्कुलेटिंग सीक्वेंस है, मतलब ये चेंज हो रही है प्लस माइनस में, तो आस्कुलेटिंग सीक्वेंस इज करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है द ऑर्डर ऑफ एडिशन डज नॉट मैटर इन द सेट ऑफ इंटीजर, दिस प्रॉपर्टी इज इंटीजर इज रेफर टू कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होती है, जिसको कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में ए प्लस बी इज इक्वल टू बी प्लस ए, मतलब आप पहले सेट ए लिख लें या बाद में लिख लें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नेक्स्ट है द एडिशन ऑफ टू नेचुरल नंबर इज़ अ नेचुरल नंबर, दिस प्रॉपर्टी इज रेफर टू एज क्लोजर प्रॉपर्टी है, कोई से दो नंबर को ऐड करें तो अगेन जो है उसी सेट को बिलोंग करता है। नेक्स्ट है द सीरीज एन इज इक्वल टू 1 to n समीशन एन इज इक्वल 1 ओवर n का ऊपर जजर है या स्केयर रूट इज डाइवर्जेंट है जी, इसका आंसर द लीस्ट अपर बाउंड ऑफ, लीस्ट अपर बाउंड मतलब सुप्रीमम, आपने देखना है इसमें ओपन इंटरवल 1 to 2 यूनियन क्लोज इंटरवल 3 to 8 है, तो लीस्ट अपर बाउंड इसका 8 है जी। नेक्स्ट है इफ m एंड n आर टू डिफरेंट नेचुरल नंबर देन देयर सक्सेसर विल शो डिफरेंट होंगे जी, इसका आंसर
द सीरीज समेशन एन इज इक्वल वन टू इन्फिनिटी वन ओवर एन पावर पी इज डाइवर्जेंट, ये मैंने आपको बताया था ग्रेटर देन वन हो तो कन्वर्जेंट होता है, अगर पी लेसर और इक्वल वन हो तो डाइवर्जेंट होता है, इसको ज़रूर माइंड में रखें बच्चों। इफ एन लेस देन सी फॉर एन इज एन ग्रेटर इक्वल टू एन एंड सी एन कन्वर्ज देन ए एन, वो भी जारी सी बात है जो सक्सेसर कन्वर्ज कर रहा है तो प्रीडिसेसर भी कन्वर्ज करेगा, कन्वर्जेंट होगी ये। इफ़ द लिमिट ऑफ अ सीक्वेंस एग्जिस्ट देन, लिमिट जो सीक्वेंस एग्जिस्ट करती है तो वो यूनिक होती है जी, ये बात याद रखनी, बड़ा फेमस एमसीक्यूज है। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यूज है लिमिट एन अप्रोचेस इनफिनिटी एन स्क्वायर प्लस थ्री एन प्लस फाइव ओवर टू एन स्क्वायर प्लस फाइव एन प्लस सेवन है, तो इसका आंसर टू वन वन बाई टू इसका आंसर करेक्ट है, इसको आप सॉल्व करके चेक कर सकते हैं। एन इन्फिनिट सीरीज इज कन्वर्जेंट इफ द सीक्वेंस ऑफ द पार्शल सम इज नन ऑफ दीज, डाइवर्जेंट ऑस्कुलेटिंग कन्वर्जेंट इज करेक्ट आंसर। द सीक्वेंस वन माइनस वन पावर एन इज कन्वर्जेंट ऑस्कुलेटिंग डाइवर्जेंट नन ऑफ दीज, द सीक्वेंस माइनस वन पावर एन, एन की वैल्यू जब आप पुट करते हैं तो वन और माइनस वन के दरमियान ही आंसर आता है, तो आई थिंक ये जो है ऑस्कुलेटिंग आना चाहिए, लेकिन डाइवर्जेंट को भी आप वेरीफाई इसको ज़रूर करें बच्चों, क्या करना है जी वेरीफाई करना है इसको। नेक्स्ट हमारे पास एम सी क्यूज है फॉर एनी रियल नंबर ए बी सी द प्रॉपर्टी इफ, तो प्रॉपर्टी जो है ये ए लेस देन बी, बी लेस देन सी एंड ए लेस देन सी, दिस प्रॉपर्टी इज कॉल्ड ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी कहलाती है, तो इस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं जी ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी कहलाती है। नेक्स्ट हमारे पास है एक्स प्लस जी का मॉड लेसर इक्वल टू एक्स का मॉड प्लस जी का मॉड, मॉडुलस की प्रॉपर्टी के जरूर बाइंड करें, मॉडर्न अब बाउंडेड मोनोटोनिक सी इंक्रीजिंग सीक्वेंस डाइवर्जेंट करती है कन्वर्ज टू इट्स लीस्ट अपर बाउंड कन्वर्ज टू इट्स सुप्रीमम, बाउंडेड मोनोटोनिक इंक्रीजिंग सीक्वेंस जो है वो कन्वर्ज करती है इट्स सुप्रीमम। नेक्स्ट है लेट एफ बी अ कंटिन्यूस फंक्शन ऑन ए बी एंड इज डिफरेंशिएबल ऑन ओपन इंटरवल एफ एफ इज इक्वल एफ बी देन देयर एग्जिस्ट एट लीस्ट पॉइंट सी सच दैट फर्स्ट डेरिवेटिव एट सी इज इक्वल टू जीरो होता है, जारी सी बात है जी उसका फर्स्ट डेरिवेटिव जो है वो किसके बराबर होगा जीरो के होगा। नेक्स्ट हमारे पास है ए बी टू बाउंडेड सेट्स ऑफ आर देन इन्फिमम ऑफ ए इज इक्वल इन्फिमम ऑफ, ये बड़ी फेमस है जी इसको माइंड में रखना है, द सुप्रीमम मे आर मे नॉट बी द एलिमेंट ऑफ द सेट, सुप्रीमम जो होता है सेट का वो जरूरी नहीं है कि उसी सेट में से ही हो, तो ये भी बड़ा फेमस एमसीक्यूज है। द बाउंडेड सीक्वेंस विद द यूनिक लिमिट इज कन्वर्जेंट होती है जी। नेक्स्ट द सेट ऑफ नेचुरल नंबर इज बाउंडेड बिलो होता है, अच्छा सेट ऑफ नेचुरल नंबर इसको ज़रा देख लेते हैं, एन इज इक्वल टू वन टू थ्री सो ऑन, तो इसका इन्फीमम तो है सुप्रीमम एग्जिस्ट नहीं करता, तो आई थिंक ये बाउंडेड बिलो ही होगा। नेक्स्ट हमारे पास है ए बी बिलोंग्स टू एन ए इज इक्वल टू बी इफ एंड ओनली इफ बी इज इक्वल टू ए, दिस प्रॉपर्टी इज सिमेट्रिक है, जारी सी बात है ए बी के बराबर है और बी ए के बराबर है तो सिमेट्रिक होगा। इफ द सीक्वेंस एस एन एंड टी एन कन्वर्ज टू एस एन टी रिस्पेक्टिवली एस एन लेसर इक्वल टू टी एन देन, इसका आंसर भी जारी सी बात है एस जो है वो लेस देन आर इक्वल टू टी के होगा, बी ऑप्शन इज करेक्ट है। चूज द बेस्ट पॉसिबल आंसर लेट एस बी अ नॉन एम्प्टी सेट इन आर, तो इसमें लिखा हुआ है एस इन्फिमम एंड सुप्रीमम होगा, सुप्रीमम इन्फिमम नहीं होगा तो सारी प्रॉपर्टीज की ठीक है, लिमिट एक्स अप्रोच टू जीरो पॉजिटिव है जी, ये प्रॉपर्टी जो है ये एम सी क्यूज नेगेटिव के साथ भी आ सकता है, लिमिट एक्स अप्रोच टू जीरो फ्रॉम पॉजिटिव साइड एक्स का मॉड बटा एक्स, तो इसका आंसर वन आता है, अगर यहाँ जीरो लेफ्ट साइड से अप्रोच कर रहा है तो नेगेटिव अगर है तो वो आंसर माइनस वन आएगा। नेक्स्ट या रियल नंबर दैट इज़ नॉट रैशनल इज़ इरेशनल होगा, जारी सी बात है द सीरीज एन इज इक्वल टू जीरो टू इन्फिनिटी ए आर पावर एन डाइवर्ज करती है, अगर आर का मॉड ग्रेटर और इक्वल टू वन के हो तो डाइवर्ज करती है। अ सीक्वेंस इज़ अ फंक्शन उस डोमेन, सीक्वेंस एक फंक्शन है जिसकी डोमेन सेट ऑफ नेचुरल नंबर होती है,
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी। 24 से आपका एग्ज़ाम है, इस वीडियो को ज़रूर देखें, एंड तक देखें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सारे सब्जेक्ट की वीडियोज़ हमने आपके लिए इस चैनल पर डाल दिए हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अपनी ओपिनियन देने के लिए नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगर आप चाहते हैं कि किसी और टॉपिक पे वीडियो बनाया जाए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर आगाह करें। अगर कोई मिस्टेक हुई हो तो आप इसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें ताकि इसको करेक्ट किया जा सके, या आप व्हाट्सएप नंबर पर भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।